So, hello everyone, welcome you all to this SRT Maths channel. So, as you know, we are doing the series of this circle chapter, right? Circle chapter, mein first humne two video banaye hain beta. So, you please check out that video. That was very important for your all exams like board, CBSE, your state board, JEE Mains and Advance. So these are the important for all these other exams also. Okay, so we'll start the class with a very motivational quote. So for today quote is काम करो ऐसा कि एक पहचान बन जाए अपने बेटा लाइफ में, क्योंकि यहाँ से हर को जाना है, तो अब जाने से पहले एक अपना कुछ पहचान छोड़ के जाओ, हर एक कदम ऐसा चलो कि एक निशान बन जाए। यहाँ जिंदगी तो हर कोई काट लेता है बेटा, यहाँ पे जितने बच्चे हैं या जितने भी लोग हैं, जितने भी सब हर चीज का धरती ही, हम लोग बोलते हैं कि ये क्या है, नाश्वर है, मृत्यु लोग किसका नाम से तो दिया हम लोगों ने, तो ये यहाँ जिंदगी तो हर कोई काट लेता है, जिंदगी जियो इस कदर की मिसाल बन जाए। तो आपको उस तरीके से अपने वर्क को करना है, अपने काम को करना है। तो चलिए हम शुरू करते हैं आगे सीधा सीधा, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे हम लोग। तो नेक्स्ट टॉपिक इज इन द सर्कल इज आवर पैरामेट्रिक फॉर्म, विल राइट हियर पैरामेट्रिक फॉर्म, ठीक है ना। सो पैरामेट्रिक फॉर्म में क्या होता है एक्चुअली, सी जैसे हमारे पास एक सर्कल है इस तरीके से, ध्यान दीजिए, दिस इज द कोऑर्डिनेट सिस्टम, हियर वी हैव एक्स एंड वाई, ओके, एंड वी आर making a circle like this. So this is the circle we have made over here, okay na? So let us suppose the equation of the circle, if it is supposed to be x square plus y square is equal to r square, and if we considering any point p over here, okay, that is this is the origin na? So origin se iska jo distance hai, let us suppose this distance is r and this angle is to be theta, okay. So you can see if we draw one perpendicular line on the x axis, suppose that this point is our b, okay, so this is r, so you can clearly see if we talk in the triangle OBP, so can you tell me what is the value of cos theta? So cos theta is equal to, sir, this is OB divided by r, so from here what is the value of OB we got? OB we are getting as r cos theta, so value of OB we got as r cos theta. Let us suppose that this coordinate is x comma y for the time being. Similarly, in this triangle, if we try to find the value of sine theta, so what is the value of sine theta? So sine theta equal to ho jayega perpendicular by hypotenuse, that is the BP divided by r. So what is the value of PB or BP? We can say that is equal to r sin theta, okay na? अब ध्यान दीजिए, so जो point हमने माना है point P का coordinate हमने क्या माना था? x comma y, है ना? तो x का जो value होगा वो तो ही length होगा, this is the length our x, and जो y होगा ये PB होगा, this is the y, so यहाँ पे हम compare करें तो यहाँ पे x का value हमने क्या निकाला है? OB, OB कितना अपने पास है? r cos theta, so this is nothing but r cos theta, PB कितना अपने पास? R sin theta, तो this value भी है what? R sin theta, so what is the value of x we are getting? X is equal to R cos theta, and value of y what we got? That is equal to R sin theta, yes. So this is called the parametric point on the circle. So yes, this is the parametric point on the circle. Parametric points on circle with center 0, 0, ठीक है ना? इसका सेंटर हमारे पास कहाँ पे है? 0, 0 के ऊपर था, तो ध्यान रखना व्हाट इज द पैरामेट्रिक पॉइंट, दैट इज द सिंपली आप याद रखो x is equal to r cos theta and y is equal to r sin theta, दिस इज द पैरामेट्रिक फॉर्म, ओके, अच्छा ध्यान रखो, ओके सर, इफ सेंटर इज नॉट एट 0, 0 देन व्हाट विल डू,
वेरी सिंपली नेक्स्ट पेज में चलते हैं. सो लेट अस सपोज सेंटर इज नॉट एट आवर 0, 0, सो सेंटर इज समवेयर एल्स. सो सपोज टू बी द सेंटर कोऑर्डिनेट इज h, k. सो दिस इज द आवर सेंटर कोऑर्डिनेट. हियर वी हैव टेकन h, k. सो व्हाट वी डू सिंपली दैट x इज इक्वल टू हमने क्या माना था r cos थीटा ना, उसमें कर लेंगे h प्लस r cos थीटा. अगर यहां पे h का वैल्यू 0 हो जाएगा तो वो आ जाएगा. एंड y कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा इसका, दैट इज k प्लस r sin थीटा. सो दिस इज द पैरामेट्रिक पॉइंट व्हेन सेंटर इज not at 0, 0, then we'll use this one. Getting it? This is what actually, this is the radius of the circle. You know one thing, that for taking entire value, for taking all the complete value, the value of theta will move from 0 to 2 pi. So what is the range of theta here? Jo theta hamara move karega, wo 0 degree se lekar ke 2 pi tak move karega. तब जाकर के सारे पॉइंट को कवर कर पाएगा. आप देख सकते हो, यू कैन सी हियर वेरी इजीली. जैसे हमने क्या बोला था, ये था हमारे पास, ऐसे था ना, ओरिजिन से समझते हैं लेकर के, तो ज्यादा इजी होगा समझना. दिस इज द सर्कल. ओके, सो अगर कोई पॉइंट मान लो बेटा यहाँ पे है, यहाँ पे है, तो उसके लिए थीटा कितना आ जाएगा, 0. अब जैसे जैसे पॉइंट इधर जाएगा, थीटा का वैल्यू बढ़ा, देखो है बढ़ते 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 कहाँ तक जाए, यहाँ पे आएगा तो 90 डिग्री. फिर 90 से और आगे बढ़ो, जैसे मान लो कोई पॉइंट मैंने यहाँ ले लिया, तो उसका एंगल कितना हो जाएगा, दिस इज द वैल्यू ऑफ थीटा. ऐसे अगर पॉइंट बढ़ते जाएगा तो यहाँ तक आएगा, तो थीटा हो जाएगा हमारा 180. और ये पॉइंट अगर यहाँ पहुँचता है तो ये लाइन ऐसे आ गया, तो उस केस में थीटा हमारे पास ये पूरा कवर होकर आ जाएगा. तो इस फॉर कंप्लीटिंग सर्कल अप टू हियर द थीटा विल मूव फ्रॉम 0 से 2 पाई. तो ये कोई पूछ सकता है आपको, तो उसका ध्यान रखिएगा कि थीटा का वैल्यू हमारे पास कहाँ से कहाँ मूव करेगा, 0 से 2 पाई के ऊपर. क्लियर है ना? तो दिस इज द इम्पॉर्टेंट वन, यू मस्ट नोट दिस, मस्ट रिमेम्बर दिस. नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि अगर हमारे पास कोई सेकंड है, उसका इक्वेशन कैसे लिख सकते हैं. तो ऐसे तो एडवांस का टॉपिक है, सब एडवांस में जनरली ज़्यादा आता है, लिख लेते हैं. देखिए कहने का मतलब क्या है, हेयर वी हैव अ सर्कल, हेयर वी हैव अ सर्कल लाइक दिस, दिस इज द सर्कल. लेट अस सपोज द इक्वेशन ऑफ सर्कल सपोज टू बी एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर. ओके, वी हैव एनी कॉर्ड, दिस इज द कॉर्ड ए. इफ आई राइट इन इज थीटा वन, मीन्स हेयर द पैरामीटर एंगल इज थीटा वन, एंड लेट अस सपोज दिस इज थीटा टू, मीन्स हेयर द पॉइंट विल बी समथिंग आर कॉस थीटा टू एंड आर साइन थीटा टू, एंड द कोऑर्डिनेट ऑफ पॉइंट ए विल बी आर साइन थीटा वन एंड आर कॉस थीटा वन. सो ओके, लेट मी राइट द कोऑर्डिनेट. तो व्हाट इज द ए कोऑर्डिनेट एक्चुअली, आर कॉस थीटा वन कॉमा आर साइन थीटा वन. व्हाट इज द कोऑर्डिनेट ऑफ पॉइंट बी, दैट इज आर कॉस थीटा टू कॉमा आर साइन थीटा टू. क्लियर? तो दिस इज द ए एंड बी, हियर वी हैव. नाउ वी वांट टू राइट द इक्वेशन ऑफ ए बी. सो आवर टारगेट इज टू राइट इक्वेशन ऑफ कॉर्ड ए बी ना. So equation of chord AB. तो chord AB का equation क्या हो जाएगा? That we all know that difference y minus y1 है ना? तो वो first बोला y minus y1 means what? R sin theta 1 and here y2 minus y1 we can write that is R sin theta 2 minus R sin theta 1. Whole divided by this is r cos theta 2 minus r cos theta 1 and then multiplying with what? X minus r cos theta 1. So yes, this is the equation we are getting here. So after simplifying what we can get here, this is the y minus r sin theta 1. Okay. Is equal to here we can do at least this r cancel out, and after simplifying this is actually sine theta sine c minus sine d we can use. Okay, so yes, what is the formula of sine c minus sine d? So I'm not going to use here this time, I will write directly result, otherwise it will be lengthy. So sine theta 2 minus sine theta 1, and this will be the denominator, what it will be, cos theta 2 minus cos theta 1. Okay,
and what will be this value here? X minus r cos theta 1. So if you simplify पढ़ लेना आप एंगल फॉर्मूला में इसको ब्रेक करना sin c minus sin d cos c minus cos t फर्दर सिंपलीफाई वगैरह जो करना होगा आफ्टर दैट इट विल कम लाइक दैट x into cos of theta 1 plus theta 2 by 2 plus y sin of theta 1 plus theta 2 by 2 is equal to r cos of theta 1 minus theta 2 by 2. Okay. So your theta 2 minus theta 1, you can write any one, right now. So yes, this is the equation of chord AB. This is the complete equation of chord AB, right? This is the complete equation of chord AB. So this is the equation of chord AB. तो इस तरीके से हम इसका ध्यान रख सकते हैं कि कैसे हम लिख सकते हैं. Okay. So now we are moving towards the next topic. Hopefully you are enjoying this video, है ना? तो अगर अच्छा लग रहा है वीडियो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब तो जरूर करना बनता है बेटा, कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए, ठीक है? पहले कर दीजिए, है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं. नेक्स्ट इज द वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. इस पे से जेईई मेंस एडवांस में भी आपको क्वेश्चंस मिलते हैं, दैट इज द पोजीशन ऑफ पॉइंट विद रिस्पेक्ट टू अ सर्कल. तो नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक क्या है? पोजीशन ऑफ पॉइंट्स विथ रिस्पेक्ट टू अ सर्कल. तो पोजीशन ऑफ पॉइंट्स विथ रिस्पेक्ट टू अ सर्कल. तो एक सर्कल के रिस्पेक्ट में एक हमारे पास पॉइंट का पोजीशन हम कैसे कैसे बता सकते हैं, ये तो हमने स्टार्टिंग में किया था जब हम सर्कल स्टार्ट करते थे कि किसी भी पॉइंट का तीन तरह का पोजीशन हो सकता है. एक तो पॉइंट आउटसाइड द सर्कल, या ऑन द सर्कल, या इनसाइड द सर्कल. दीज आर द थ्री केसेस. नाउ सी, लेट अस सपोज दिस इज द सर्कल हियर वी हैव, दिस इज द सर्कल हियर वी हैव, एंड इक्वेशन ऑफ सर्कल सपोज टू बी एस इज इक्वल टू जीरो. सो दिस इज द स्टैंडर्ड इक्वेशन, और यू कैन से द जनरल इक्वेशन ऑफ सर्कल वी हैव, सपोज एस इज इक्वल टू जीरो. ओके, now we'll take any p general point supposed to be x1 comma y1. So we have any general point x1 comma y1 we have taken. Okay, you can suppose the equation like that also. Your s is what actually? A x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus c is equal to 0. So this is your what? This is your general equation of circle. Hopefully you all remember this general equation of circle. Okay. So this is actually s is equal to 0 na? If we not want to write this whole term, so we can write about s is equal to 0. So first thing, if sp ka matlab kya hai ki is wale point ko isme satisfy karo. Sp means actually what? That is x1 ka square plus y1 ka square plus 2gx1 plus 2fy1 plus c. Okay, so ध्यान दो, if s of p अगर greater than 0 है, s of p क्या है? greater than 0. So this implies actually कि point जो होगा बेटा, point will lies outside the circle. साइड द सर्कल, यानी कि जब हम पी वाले पॉइंट को सर्कल के इक्वेशन में पुट किया और अगर वैल्यू नेगेटिव आ गया, इसका मतलब है जो पॉइंट कहाँ है? सर्कल के बाहर है यहाँ पे, ठीक है? सेकंड केस, अगर हमने एस ऑफ पी निकाला, एस ऑफ पी आपको मालूम है क्या है, अगर वो इक्वल टू जीरो हो गया, दिस इंप्लाइज एक्चुअली व्हाट? ये तो सिंपल है, पॉइंट lies on the circle, है ना? lies on the circle, इस circle के ऊपर lies कर रहा है. third case क्या बना सकते हैं हम लोग? that sp अगर से less than zero हो जाए, so if s of p is less than zero, so this implies actually what? that point
पॉइंट लाइज इन साइड द सर्कल, पॉइंट लाइज इन साइड द सर्कल, तो उस केस में हमारे पास पॉइंट कहाँ चला जाएगा, सर्कल के अंदर, कब, जब एस पी का वैल्यू हमारे पास नेगेटिव हो जाए। तो होपफुली यू ऑल गेटिंग दिस कंसेप्ट, इट्स क्लियर टू ऑल ऑफ यू, वेरी सिंपल। ओके सो यस, नेक्स्ट विल डिस्कस अबाउट दैट रिजल्टेंट ऑफ द सम सर्कल्स इन द बेस ऑफ बेसिस ऑफ जियोमेट्री। सो विल मेक अ हेडिंग फर्स्ट हियर, राइट द हेडिंग दैट रिजल्ट ऑफ सर्कल, रिजल्ट ऑफ सर्कल, सर्कल यूजिंग जियोमेट्री। तो सर्कल में हम लोग को बेनिफिट क्या मिल जाता है कि जियोमेट्री जो हमने क्लास 9 10th में पढ़ा है वो भी हम लगा करके इसका इक्वेशंस या बाकी का जो वैल्यू है दैट वी कैन फाइंड। हाँ, ये बेनिफिट हम लोग को आगे नहीं मिलता है लाइक पैराबोला इलिप्स में, बट इन द केस ऑफ सर्कल दिस बेनिफिट वी हैव, है ना। तो चलिए पहला बात करते हैं इसका, कंडीशन ऑफ टेंजेंसी। तो फर्स्ट वन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज द कंडीशन फॉर टेंजेंसी ऑफ सर्कल, टेंजेंसी ऑफ सर्कल, ठीक है ना, सिंपल है। देखिए ज्योमेट्री का यूज कैसे कर सकते हैं, लेट अस सपोज वी हैव एनी इक्वेशन, वी हैव अ सर्कल लाइक दैट एंड सपोज इट्स इक्वेशन टू बी एस इज इक्वल टू जीरो, दिस इक्वेशन सपोज टू बी एस इज इक्वल टू जीरो, ओके। नाउ सी हाउ मेनी सिचुएशन कैन अकर, वन लाइन कैन बी लाइक दिस, दिस इज द लाइन एल इज इक्वल टू जीरो, और लाइन कैन बी पासिंग बाई टचिंग इट, लेट अस सपोज हेयर, इट मे बी गो फ्रॉम हेयर, ओके, और वन अदर केस मे बी पॉसिबल दैट इट कैन गो फ्रॉम हेयर ऑल्सो, राइट। सो इट मे गो फ्रॉम हेयर, इट मे गो फ्रॉम हेयर, लेट अस सपोज दिस इज द लाइन नंबर वन, दिस इज लाइन नंबर टू, दिस इज लाइन नंबर थ्री, एंड सपोज टू बी दिस इज द सेंटर ऑफ द सर्कल, सपोज सेंटर ऑफ सर्कल कोऑर्डिनेट इज एक्स वन कॉमा वाई वन। नाउ सी बिकॉज दिस इक्वेशन नोन टू अस, राइट, so if we find the perpendicular distance from this point to this line and if it is coming less than the radius, because this is the radius value, okay, so first what we can do, if CP, the length of this this we have supposed to be CP point, okay, so if CP is less than R, this implies what actually, this implies that line here, this is line L3 will be the second of the circle, second matlab ye do point pe cut karke jayega, second to the circle, a circle ka kya banega hamare paas, second banega, second you see kya ho sakta hai ki this is the circle, this is the circle here we have, okay, and this is the line we have taken our l2 na l2, and this is the center coordinate supposed to be we have taken x1 comma y1, okay, no problem, and this is the radius, so you can see this is the perpendicular distance and same as the radius, means here what we can see that CP length is equal to our R, this is the P, okay na, P, so CP is equal to R, this implies what actually, line becomes, line becomes tangent to the circle, this becomes what, tangent to the circle, and sometimes if you want to find the condition for tangency, so that we can also find, see, let us suppose here for the simplicity we will take that simplest form, suppose to be the circle equation is x square plus y square is equal to either r square or a square, whatever you want to take you can take, and suppose this is the line having equation is something y is equal to mx plus c, or one can write like mx minus y plus c is equal to 0. Now see, this is the center equation 0 comma 0, right,
So from the center, if we plot this, this is the radius will come, and this angle is how much? 90 degree. It will be the angle. Okay. So this point is our P. So what we get the condition here that the CP must be is equal to radius. So CP है वो किसके बराबर होगा हमारे पास? Radius के बराबर. तभी तो tangent बनेगा. For line to be tangent. For line to be tangent. अगर line tangent बनना चाहता है तो ये जो length है अपना ये रेडियस के बराबर होना पड़ेगा. तो ये लेंथ हम निकालना जानते हैं क्या? हाँ सर जानते हैं सर. कैसे? देखो पहले इसमें सेटिस्फाई करा देते हैं हम लोग, है ना. ये क्या हो जाएगा? ऊपर तो जीरो हो जाएगा डिवाइडेड बाय, नीचे में क्या था अपने पास? वन प्लस एम स्क्वायर था. वन प्लस एम स्क्वायर था सर का मॉड वैल्यू. दिस इज इक्वल टू व्हाट? रेडियस के बराबर हो जाएगा सर. तो यहाँ से हमारे पास सी का वैल्यू क्या हो जाएगा? देखो प्लस माइनस आर रूट अंडर वन प्लस m का स्क्वायर. ओके मींस व्हाट इज द रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ टेंजेंट? सो रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, सो व्हाट इट विल बी रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ टेंजेंट? सो इट विल बी समथिंग y इज इक्वल टू mx प्लस माइनस r root under of 1 plus m square. So yes, this is our the equation of tangent actually in the slope form. Getting it now? Next what you can check ki if that is lying outside. So suppose this is the our circle here we have supposed to be equation s is equal to 0. And line is going somewhere here. This is L is equal to 0. So in this case, this is your C and this is your point P. You can clearly see that this value will be equal to the radius of the circle R. So we can very clearly see that CP will be greater than R. CP kya ho jayega? Greater than R. So in this case, line jo hai, line neither touch nor intersect the circle. So that is the very important conditions. That is the very important point that we all must remember. Otherwise, it will problem to solve the questions. Okay. Now, length of chord भी निकाल सकते हैं उसे. तो geometry का चीज़ है. चाहो तो लिखना तो लिख लो फटाफट. अगर मान लो कहीं क्वेश्चन हमारे पास length of chord पूछ दे. Length of chord. तो कैसे निकाल सकते हैं? सी ये हमारे पास सर्कल है. दिस इज द सर्कल गिवन टू अस. ओके नाउ ए अपने पास क्वाड है सर, ए एंड एम, राइट. दिस इज द सेंटर. सपोज फ्रॉम द सेंटर कैन यू फाइंड दिस डिस्टेंस? हाँ सर. सी पी, यस. सो इफ रेडियस इज गिवन यू कैन फाइंड दिस. सो व्हाट इज द एक्चुअली लेंथ ऑफ क्वाड? लेंथ ऑफ क्वाड, तो लेंथ ऑफ क्वाड ए बी is equal to, we can write 2 times length of chord we have taken here AM na, AM is equal to 2 times of AP. So twice of AP will be the that one. And if you find this length is P, you can use the Pythagoras theorem. So that will be what actually 2 times of root under of R square minus P square we can also use. So these are the things that we have to note over here, right. Next topic is actually the length of pair of tangent or length of tangent from external point, you can say. So length of tangent or we can say the pair of tangent also or pair of tangent, pair of tangent. So see, first diagram is very much important over there. This is the our circle here we have. This is the circle here we have. Okay. And here we have any point P. From this point, what we are going? We are going to plot a tangent over here like that. And this side also will plot a tangent over here like that. Okay na? Aise kar lenge. Ye hamare paas A ho gaya. Ye hamare paas B ho gaya. This is the center of the circle. Humne padh rakha tha ki center se और ये टेंजेंट वाले पॉइंट का जो डिस्टेंस एंगल कितना होता है? 90 डिग्री होता है, क्योंकि
टेंजेंट एंड रेडियस के बीच का एंगल ये पढ़े थे हम लोग क्लास 9th या 10th में था इफ यू रिमेम्बर। ये भी हमारे पास कितना हो गया 90 डिग्री। तो ये हमारे पास क्या बन गया, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। और चाहो तो अगर इसे ज्वाइन करोगे तो ये जो दो ट्रेंगल हैं दैट इज द कॉन्ग्रुएंट ट्रेंगल हो जाएंगे। कैसा हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट ट्रेंगल। तो ये दोनों लेंथ हमारे पास क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। सो हेयर दिस नेम पी ए एंड पी बी, पी ए एंड पी बी आर द पेयर ऑफ टेंजेंट। इसको क्या नाम देते हैं, पेयर ऑफ टेंजेंट, पेयर ऑफ टेंजेंट। ओके सो लेंथ ऑफ योर टेंजेंट क्या होता है अपने पास, लेट अस सपोज इफ आई से इट्स इक्वेशन इज इक्वल टू बी जीरो, इसका इक्वेशन हमने क्या मान लिया, इक्वल टू जीरो। सो जो लेंथ ऑफ पेयर ऑफ टेंजेंट होता है, ध्यान रखना, लेंथ ऑफ पेयर ऑफ टेंजेंट, लेंथ ऑफ पेयर ऑफ टेंजेंट। सो यस दिस विल बी इज इक्वल टू, वेरी सिंपल, रूट अंडर ऑफ एस वन। वट इज द मीनिंग ऑफ एस वन, लेट मी टेल यू द मीनिंग ऑफ एस वन एक्चुअली। सो द कोऑर्डिनेट ऑफ पॉइंट सपोज टू बी पी इज एक्स वन कॉमा वाई वन। सिंपली यू हैव टू पुट दिस पॉइंट इन टू दिस इक्वेशन, यू विल गेट द लेंथ ऑफ पेयर ऑफ टेंजेंट। हाउ वी कैन फाइंड सर, यूजिंग द जियोमेट्री यू कैन फाइंड दिस लेंथ, बिकॉज दिस यू कैन फाइंड यूजिंग द सर्कल। If you know the center, you know you can find this length, and you have already radius, so you can apply the Pythagoras theorem. And if you check, you will get the same value like that. So in mera kya bol raha hai? Next apne paas ek topic isme hai, power of point. Kya hai sir? Power of point. Power of points. एक काफी आसान है, कुछ भी मुश्किल नहीं है, बस नाम आपको याद रखना है, क्योंकि क्वेश्चंस में वो लोग क्या करेगा, नाम को यूज करेगा। सो हमारे पास एक सर्कल है like that, ऐसे ऐसे, इसका हमने बोल दिया इक्वेशन s इज इक्वल टू बी जीरो। कोई भी पॉइंट हमने दे दिया p क्या, एक्स वन कॉमा वाई वन। सो वट इज द पावर ऑफ पॉइंट, एस वन इज कॉल्ड, इज कॉल्ड पावर ऑफ पॉइंट, इज कॉल्ड पावर ऑफ पॉइंट। समझ रहे हैं बात को, वट इज एस वन सर, तो s हमारे पास क्या था, s था अपने पास एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस टू जी एक्स प्लस टू एफ वाई प्लस सी इज इक्वल टू जीरो। तो इस पॉइंट में इसमें सेटिस्फाई कराएंगे तो उस वैल्यू को हम लोग बोलते हैं क्या, एस वन। एस वन क्या हो जाएगा, एक्स वन का स्क्वायर प्लस वाई वन भी तो है, वाई वन का स्क्वायर प्लस टू जी एक्स वन प्लस टू एफ वाई वन प्लस सी इज इक्वल टू बी जीरो। अच्छा जीरो नहीं बोलेंगे इस चीज को हम, है ना, क्या आएगा उसके ऊपर डिपेंड करेगा। इसको मैं रिवाइज करता हूँ, दिस इज नॉट जीरो एक्चुअली, यस, सो दिस वैल्यू विल नॉट इक्वल टू जीरो लाइक दैट। ओके तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सर दिस वैल्यू, तो अगर हम इसको सॉल्व करके निकालेंगे तो या तो वैल्यू पॉजिटिव होगा तो बोलेंगे पावर आर पॉजिटिव, या तो वैल्यू नेगेटिव होगा बोलेंगे पावर आर नेगेटिव, इक्वल टू जीरो होगा तो क्या बोलेंगे पावर इसका जीरो है। और तीनों का मतलब आपको मालूम है कि एस वन अगर पॉजिटिव होगा तो पॉइंट होता है आउटसाइड, अगर ए है तो पॉइंट होता है इनसाइड, एंड अगर इक्वल टू जीरो है तो पॉइंट होता है ऑन द सर्कल, ऑन द सर्कल। तो इसी को जस्ट पावर बोलते हैं, है ना, दिस इज द आउटसाइड पॉइंट। तो होपफुली इट्स क्लियर टू ऑल ऑफ यू एंड यू एंजॉयिंग दिस वीडियो। सो रिमेनिंग पार्ट विल डिस्कस इन द नेक्स्ट वीडियो। So thank you so much all of you for joining this video and for watching this video, and also all of you please take care of yourself and your parents, very much caring about you, you know, ठीक है ना। और जितना ज़्यादा हो सके आप शेयर करिए वीडियो को, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, कर दो बेटा, जितना जल्दी चैनल ग्रोथ होगा हमारा ये उतना ही जल्दी मैं सोच रहा हूँ कि आपके लिए वो पीछे बोर्ड लगा कर भी पढ़ाऊँ। तो थोड़ा सा आप लोग का सपोर्ट का जरूरत है, ऑल ऑफ यू प्लीज सपोर्ट टू दिस चैनल्स, थैंक यू सो मच, विल मीट इन द नेक्स्ट वीडियो, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय हिंद, जय बिहार।